भाई लोग ये चेक लाइट बिलिंग कर रही है और ये मिसिंग हो रही है गाड़ी, बार बार एसी भी ट्रिप मार रहा है और मिसिंग हो रही है गाड़ी मिसिंग है और ये चेक लाइट बिलिंग कर रही है। अब चेक लाइट वापस बंद हो गई है। इसका 2023 मॉडल और मिसिंग आ रही थी इसमें। 2 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। और ये इसकी वीवीटी कैम, ये राइट की कैम और ये लेफ्ट वाली कैम है। लेफ्ट वाली है। घुमाओ इंजन, पानी निकालो। घुमाओ। 2 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है इसका। देखते थे कि हेड की क्या पोजीशन है। एक 4 नंबर काम नहीं कर रहा है, एक 2 नंबर काम नहीं कर रहा है। 4 नंबर और 2 नंबर में प्रॉब्लम आ रही है इसके। देखते फिर क्या फॉल्ट निकलता है। ओके, जाहिद भाई प्लग लेके आओ, प्लग। चल रहे हैं, चेक कर रहे हैं, देखिए वाल कितने लीकेज हैं, क्या है देखते हैं। फुल भरो, फुल भरो, भरो फुल भरो, 4 ही भरो फुल। टेपर हो रही है लेवल में करेंगे।